कमजोर इंसान की तीसरी निशानी, वो हर मुमकिन कोशिश करेगा आपको छोटा दिखाने की, आपसे अपने आप को बेहतर साबित करने की। अपने इल्म के जरिए, अपने पैसे के जरिए, अपने स्टेटस के जरिए वो कोशिश करेगा कि किसी ना किसी तरीके से आपको इम्प्रेस करे, अपने मुंह से अपनी तारीफें कर रहा होगा। ऐसा इंसान ना बहुत कमजोर इंसान होता है। उसके पास दुनिया का दौलत सब इकट्ठा हो भी जाए ना, तो वो किसी के लिए कोई खैर की बात नहीं कर सकता, क्योंकि वो अपने आप से ही नहीं निकल रहा होता। किसी इंसान को ये कह देना कि आप उससे बेहतर हैं, तो ये ही तकब्बुर में आता है कि आपको अपना आप दूसरों से बेहतर नजर आना शुरू हो, तो ऐसा इंसान तकब्बुर की जद में होता है। और जो तकब्बुर करता है ना, वो असल में बड़ा बदकिस्मत और बदनसीब होता है। तो अल्लाह ताला हम सबको तकब्बुर से बचाए। और कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर अल्लाह ने आपको नवाज दिया है ना, उसको अल्लाह की अताई समझे, उसमें अपनी मर्जी शामिल करके खता ना